हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। आज हम बात करेंगे कि जो कार में, बाइकल में, सारे बाइकलों में जो हॉर्न लगते हैं वो कैसे टेस्टिंग की जाती है और वो कैसे बजते हैं, ये मैं आपको अभी इस वीडियो में बताएंगे और इसकी आवाज़ भी सुनाएंगे कि आवाज़ इसकी कैसी है। ये जो आप हॉर्न देख रहे हो मेरे हाथ में है, जो ये आतिफ ब्रांड के नाम से हॉर्न है। ये हॉर्न आपको अगर परचेज करना है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना एड्रेस भेज के मंगा सकते हैं, इंडिया में कहीं पर भी। और अगर आपको वेबसाइट, ई कॉमर्स वेबसाइट जैसे फ्लिपकार्ट या अमेज़ॉन या मीशो, इन वेबसाइटों से आपको परचेज करना है तो आप इनसे भी इसको परचेज कर सकते हो। और मैं आपको ये हॉर्न बजा के दिखाऊंगा, एक बजा हुआ हॉर्न आपको सुनाऊंगा जो टेस्टिंग हो चुकी है उसका, और इसकी भी टेस्टिंग नहीं हुई है, इसको भी मैं आपको टेस्टिंग लाइव करके दिखाऊंगा इसकी कि कैसे इसको एडजस्ट करते हैं, कैसे बजाते हैं, कैसे करते हैं। चलो शुरू करते हैं इसकी टेस्टिंग करना। पहले मैं आपको बजा हुआ हॉर्न जो टेस्टिंग हो चुकी है, पहले उसको आपको आवाज़ सुनाता हूँ और फिर उसके बाद इस हॉर्न की। गाइस, ये इसकी पहले ही टेस्टिंग हो चुकी है तो मैं आपको पहले इसकी टेस्टिंग करके दिखाता हूँ। पहले टेस्टिंग इसकी हो चुकी है, अब इसकी मैं आपको आवाज़ सुनाता हूँ। इसको तार लगाता हूँ उसमें। ये इसकी आवाज़ है। दोबारा से सुना देता हूँ। अब मैं आपको दिखाऊंगा कि आप इसको कैसे एडजस्ट करेंगे। और इसको, ये दूसरा, इसको मैंने टेस्ट कर लिया था पहले से ही, अब इसको आपको करके दिखाऊंगा। जो आप देख रहे हो यहाँ, इसको थोड़ा ऊपर नीचे करना होता, पहले देखता हूँ बजता है या नहीं बजता है। ये हॉर्न बज रहा है, थोड़ा ज़्यादा हाई तो इसको हम ऐसे, इसको बैक ऐसे लूज कर लेंगे और लूज कर लेंगे। अब इसकी आवाज़ साफ है और ठीक है। देख पा रहे हैं आप लोग। अगर आप लोगों को ये हॉर्न परचेज करना है तो अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट से परचेज कर सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। जो मेरे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी न्यू वीडियो आप लोगों तक पहुंचती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।